कबूतर एक बर्फीली पहाड़ी पर उड़कर आता है। वहां वह अपने छोटे बच्चे के लिए बर्फ का घर बनाता है। फिर लोमड़ी और कबूतर दूर से सूखी लकड़ियां लाते हैं ताकि घर के अंदर गर्मी बनी रहे। अब घर सुंदर और गर्म हो जाता है। कबूतर और उसका बच्चा आराम से वहां रहते हैं। लेकिन एक दिन जब कबूतर और लोमड़ी बाहर होते हैं, तभी एक जंगली भेड़िया आता है और बर्फ का घर तोड़ देता है। कबूतर लौट कर आता है और रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया